या अली मदद, अलवाइज राय अबू अली मिशनरी, वाइज नंबर 988। सेंट्रल जमात खाना दार सलाम ऑन द 12th ऑफ अप्रैल 1981। दिन दारो मौलाना हजर इमाम पे सलवार पढ़ो, अल्लाह हमेशा मैं जिनन का पाठ बोल के मैं फिर सलवार पढ़ाता हूं, लेकिन आज बैतुल ख्याल की इस मजलिस में बैतुल ख्याल का एक जिनान सैयदा इमाम बेगम का कथा हुआ, मैं उसका आपके सामने तर्जुमा करता हूं। इसमें आपको बहुत से सवालों के जवाब मिल जाएंगे। सैयदा इमाम बेगम 1866 में हजरत मौलाना इमाम आका हसन अली शाह माँ बाप के बारे में गुजर गई। उस वक्त उसकी 100 बरस से ज्यादा उम्र थी। वो जिस मकान में रहती थी बंबई में, मैंने खुद ने जाके वो मकान देखा है। दोपहलिया बिल्डिंग उस बंबई के मकान का नाम है। गुरपीर हसन कबीरदीन की औलाद में से थी। इन्होंने बहुत से गिनान कथे, लेकिन हमारे पास इनके 10-11 गिनाने हाथ में आए, बाकी गिनानों का क्या हुआ कुछ पता न लगा। गिनान इस बारे में है कि हम जब सुबह की इबादत में बैठते हैं तो किस तरह से हमें उसमें अनुभव मिलता है, हमें कौन सी चीज प्राप्त होती है। दो एक महीने पहले कुपंगा जमात खाने के अंदर इस सदरदीन के गिनान सखी महापद केरी वाद के ऊपर मैंने वाद की थी, और उसके अंदर की हसन की सदरदीन ने बैठक करने का तरीका बताया। वो वाद के बाद बहुत से भाई बहन ऐसे मिले कि जिन्होंने कहा कि हमको अभी इबादत में मजा आता है, इस सदरदीन का बताया हुआ तरीका है। मैं वो तरीका आपको इस वाज के अंदर बयान करूंगा। ए जी हर दम जपो पीर शाहनु जाप जपता रही जी मूल कमल भाई फिर करीरा खो जी मूल कमल भाई फिर करीरा खो कमल को जगाए जपता रही जी जपता रही है मौला को याद करते रहना। संस्कृत भाषा में जाप कहते हैं जिक्र को, अरबी जबान में जिक्र कहते हैं याद करने को। हम किसी प्यारे का नाम लेके वारंवार उसको रिपीट करते रहें, ये जिक्र है और ये जाप है। जपते रहो,
یعنی مولا کا نام جپتے رہو. حضرت امام نے ایک بیت الخیال کے فرمان میں فرمایا ہے کہ ایک طلاق کی بندگی کے علاوہ سارا دن تم اسی خیالوں اور وچاروں میں رہو، سارا دن اسی مستی کے اندر رہو، سارا دن کوئی نہ کوئی اللہ کے ناموں میں سے نام تم یاد کرتے رہو، یا اللہ، یا وہاب، یا محمد، یا علی، یا رحمان، اس کے بہت سے نام ہیں. حضرت امام فرمایا کچھ بھی نام صلوات پڑھتے رہو جو تمہیں اچھا لگے، سارا دن اس کو یاد کرتے رہو. تو جپتا رہیے، ہر دم جپو، پیشانو جاپ، شاپیر کا جاپ جپتے رہو. مول کمل اس کو ستھر رکھو. مول کمل کیا ہے؟ وہ سینٹر کہ جہاں سے انسان کے وچار پیدا ہوتے ہیں، اس کو مول کمل کہتے ہیں. مطلب کہ تم اپنے وچاروں کو ستھر رکھو. وچار ستھر ہونے بہت مشکل ہیں. آج کی دنیا کا ہمارا جو جیون ہے وہ اتنا اٹپٹا ہے، اتنی مونجھن والا، گڑبڑ والا، پرابلمز والا ہے کہ دن داروں ہمیں بیت الخیال کی عبادت میں اپنے وچاروں کو دور رکھنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اس کی دوا میں نے اس صدر دین کے اس جنان میں سے کہ جو میں نے کہا سخی محبت کے رواج کوئی بھی جانے، اس میں پی صدر دین نے ایک طریقہ بتایا ہے کہ جس سے روز پریکٹس کرو گے تو تمہارا من جو ہے وہ ستھر ہو جائے گا. پی صدر دین فرماتے ہیں کہ جب بھی تم جاپ کے اوپر بیٹھو تو تم اپنی سانس کو جب ہی اندر لو تو ذرا ٹھہر جاؤ، ایک دو سیکنڈ ٹھہر جاؤ، اپنے سانس کو روکو. جب سانس کو روکو گے سب وچار بند ہو جائیں گے. پھر سانس باہر نکالتے وقت واپس مولا کا جو بیت الخیال کا دیا ہوا بول ہے اس کو پھر ریپیٹ کرو. من میں جیب ہلنی نہیں چاہیے، پھر ذرا ٹھہر جاؤ. یہ جو ردم ہے، یہ جو سائیکل ہے، یہ ایک سری کی سپیڈ سے چلتی رہے. سانس اندر لو، جاپ جپو، بیت الخیال کا بول بولو اپنے من میں، اور ذرا ٹھہر جاؤ. پھر سانس باہر نکالو بول کے ساتھ، اور پھر ذرا ٹھہر جاؤ ایک دو سیکنڈ. ایسا کرنے سے من ستھر ہو جائے گا، دنیا کے سب دھیان بند ہو جائیں گے اور جاپ کے اوپر دھیان رہے گا. جیسے جیسے آپ کی پریکٹس بڑھتی جائے گی تیسے تیسے دو سانس کے بیچ میں جو ہم ٹھہر جاتے ہیں وہ بھی تھوڑا لمبا دینا چاہیے. ایک دو سیکنڈ کی جگہ بھلے پانچ دس سیکنڈ تک آ سکو، لیکن ایک بات یاد رکھو، اس کو لگ بھگ 6-12 مہینے لگ جائیں گے آہستہ آہستہ یہ چینج کرنا. نہیں تو کیا ہوگا، دم چڑھے گا، سانس چڑھے گا، اور پھر رکنا پڑے گا، سائیکل ٹوٹ جائے گی. ایک ایک سیکنڈ کر کے 15-15, 20-20 دن کے مہینے کے بعد ایک ایک سیکنڈ تھوڑا زیادہ کرو، آپ کو خود اندر پتہ لگ جائے گا کہ میں کتنا دم والا ہوں، کتنی دیر آسانی کے ساتھ سہن کر سکتا ہوں، وہ اندر سے خود پتہ لگے گا. تو مول کمر یعنی اپنے وچاروں کا جو سینٹر ہے اس کو پھر کرو. اس طرح سے جب ہمارے وچار پھر ہو جائیں گے تو پھر کہتے ہیں نابھی کمر کو جگائیے،
नाभि हमारी नेवल है। जब बच्चा पैदा होता है तो उसके साथ नाड़ बाहर आती है, मिडवाइफ पेट के बाजू में गांठ मार के किसी अच्छे से धागे के साथ, डोरे के साथ, और ऊपर से नाड़ को काट डालती है। वो नाड़ गिर जाती है, माँ के पेट में ये नाड़ सांस और खुराक दोनों के काम आती है। वो नाड़ एक नहीं, दो ट्यूबें होती हैं, एक बड़ी ट्यूब के अंदर छोटी ट्यूब होती है, एक में से हवा जाती है बच्चे के पेट से में, और दूसरे के अंदर से उसको खुराक जाती है उसके स्टमक में, और वो खुराक माँ के स्टमक में से हजम होके, डाइजेस्ट होके, प्री डाइजेस्टेड फूड उसको मिलती है। मुझे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की एक बात याद आ गई। मौलाना इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम जो थे, उन्होंने स्कूल और यूनिवर्सिटियां चालू की मजहब का ज्ञान सिखाने के लिए। उस जमाने के अंदर अमुक जो शरीयती लोग थे वो कभी कभी इमाम के पास आके अटपटे ऊंधे सीधे जानबूझ के दुख देने के लिए, हैरान करने के लिए सवाल करते थे। एक आदमी ने आके भरी सभा में मौला को कहा, कहता या सैयदी मुझे आपसे कुछ पूछना है। फरमाया पूछो। अल्लाह ने कुरान में फरमाया है, वो आदमी कहता है कि बहिश्त के अंदर खुदा ताला हमको बात बात के, भांत भांत के मेवे देगा। जिस परिंदे पंछी का गोश्त खाना चाहेंगे हमको उसका गोश्त भी मिलेगा। तो आदमी उधर दूध पिएगा, मेवे खाएगा, गोश्त खाएगा। तो कहता है या मौला, फिर वो आदमी को पाखाना पेशाब नहीं लगेगा, और बहिष्ट के अंदर पाखाना पेशाब नहीं हो सकता। सब लोग जो थे उसमें से बहुत से बेवकूफ लोग हंसने लग गए। इमाम तो इमाम है, वकुल्ला शैयन हास्वैनहु फी इमाम मुबीन। हजर इमाम के अंदर हर एक चीज बांधी हुई है, यानी इमाम के अंदर है वो, और उन सब के ऊपर इमाम की कुदरत है। मौलाना इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हंस के फरमाया, तुमने बड़ा अच्छा सवाल किया, तुम्हारी समझ के मुताबिक ऐसा ही सवाल होना चाहिए। भला माँ के पेट के अंदर बच्चे को अल्लाह ताला खाना खुराक सब पहुंचाता है, तो माँ के पेट के अंदर तो पाखाना पेशाब नहीं होता। मुंह नीचा करके बैठ गया। कैसा आला जवाब मिला उसको। तो माँ के पेट के अंदर खुदा हर एक बच्चे को प्री डाइजेस्टेड फूड नाभि से देता है, तो नाभि के अंदर से हमारे फेफड़ों तक एक नाड़ी है, यानी एक नाड़ जैसी है, एक ट्यूब है जिसमें से हवा ऊपर जाती थी और बच्चा सांस लेता था। उस नाभि की नाड़ को जगाओ, वो जगाना आसान नहीं, लेकिन ध्यान रखने से, जिस तरह हिप्नोटिस्ट लोग अपने कंसंट्रेशन की थॉट पावर से बहुत सी ऐसी चीजें कर देते हैं कि जो दूसरे नहीं कर सकते, बिल्कुल इसी तरह से इबादत के अंदर जब हमारा मन स्थिर हो जाता है, मूल कमर जब स्थिर हो गया, मन एकाग्र हो गया, ध्यान जम गया, और सांस की सांस की बंदगी बिल्कुल रिदम के ऊपर आ गई, तो वो चीज आहिस्ता आहिस्ता सांस जो है फेफड़े की उस बंद हुई नाली में जाएगा। और एक दिन वो, एक दिन कभी आएगा हम नहीं कह सकते, हो सकता है सारी जिंदगी में भी वो शायद न आवे, लेकिन किसी दिन मौला की अगर रहमत हो गई तो आप से आप हमारे मेहनत किए बगैर, लेकिन इरादा होना चाहिए, आशा रखनी चाहिए, मगर हमारी मेहनत के बगैर तो नाभि तक हमारा श्वास जब जाएगा तो एक बिजली के करंट की तरह
हमारे सारे बदन के अंदर एक करंट लगेगा, नाभि का मुकाम जाग उठेगा और उसका रास्ता वंकनाड़ में से दसवें द्वार तक पहुंचता है। दूसरे पाठ में फरमाया है जी सतगुर शब्द काम है वाजा वाजा जी सुरती को सोहंग चढ़ाए जपता रही है जी। सतगुरु ने दिया हुआ बोल उसका वाजा वजाओ, वाजा बजाने का मतलब वाजे के अंदर एक तार होती है, एक रिदम होता है। जैसे गिनानों के अंदर जब हम गिनान राग से गाते हैं, कई भाई बहन हैं वो गिनान बोलते वक्त बेतालिये हो जाते हैं, ताल में से निकल जाते हैं, पता लग जाता है, स्वाद निकल जाता है, राग का मजा नहीं रहता। इबादत के अंदर भी हमारा जो सांस है, ये सांस धमन है एक तरह की, बैग पाइप की तरह। तो फरमाया कि सतगुरु के दिए हुए शब्द का वाजा उसके अंदर रिदम पैदा कर, एक तरह की फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए, एक सांस लंबा और एक सांस टूंका ऐसा नहीं होना चाहिए। जब भी तुम उसका वाजा बजाओगे यानी ताल के ऊपर आ जाओगे तो सुरती को सुहांग चढ़ाएंगे। सुहांग कहते हैं, ये संस्कृत शब्द सोहम है, लेकिन हमारे गिनानों के अंदर कॉलोकियल लैंग्वेज है, यानी वो भाषा कि जो यूनिवर्सिटियों और कॉलेजों में नहीं बोली जाती लेकिन बाजारों में आम लोग बोलते हैं। जैसे कि रिखी सर का जो शब्द है वो आम भाषा है, असल संस्कृत शब्द जो है वो ऋषिवर है। तो इसी तरह से सोहम है, तो हम कहते हैं सांस को रोक के हमारे अंदर उसका पड़घा पड़े, अंदर से आवाज आवे, उसको कहते हैं सोहम। संस्कृत डिक्शनरी अगर देखोगे तो उसके अंदर लिखा होगा ओताना स्वासनी आवाज। लेकिन यहां एक्चुअली क्या है कि हम जो शब्द बोलते हैं वो शब्द हम बोल चुके तो अंदर से वो शब्द रिपीट होता है, उसकी आवाज आती है। वो आवाज इतनी बारीक होती है, इतनी स्लो होती है कि कभी हम अपनी सारी सुरती लगा के उसको नहीं सुने तो हमको सुनाई नहीं देगी। कभी कभी दूर से कोई गाने की आवाज आती होवे तो हम अपनी सारी कॉन्सेंट्रेशन, सारा ख्याल उसको पिकअप करने में लगाते हैं। ऐसा ही हमारे अंदर जाप जपने से हमारा जीव खुद वो जाप जपता है। पहले ही दिन ऐसा नहीं होगा, काफी अरसा लग जाएगा, 6-12 महीने भी लगे, 2-4 बरस भी लगे, लेकिन रोज प्रैक्टिस करते रहने से एक दिन हमारे जीव की अंदर से आवाज आएगी और वो वही शब्द रिपीट करेगा कि जो शब्द हम रिपीट करते हैं, इसको कहते हैं सोहम। सतगुरु के दिए हुए शब्द को एक रिदम के साथ, ताल के साथ तुम जाप जपो तो सुरती को तुम सोहम के अंदर ले जाओ, यानी तुम्हारी सारी सुरती जीव के उस शब्द की आवाज सुनने के लिए लगाना, तुम्हारा जीव जाप जपेगा। फिर क्या होगा, तुम्हें खुशी होगी, दिल खुश हो जाएगा और ऐसा मजा आएगा कि हम फिर उस आवाज को सुनना चाहेंगे। जी मुख बिना गाये ले सरवन बिना सुनिए जी, बिन कर ता
जाए जपता रही है जी। मुख के बगैर गाना गाओ, ये जो गाना है वो दुनिया के गाने की तरह नहीं। जब इंसान जाप जपते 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 उसकी मस्ती में आ जाता है, उसमें एक किस्म की ताल पैदा होती है, एक किस्म का रिदम पैदा हो जाता है। उस रिदम के अंदर आदमी का दिल डोलने लगता है, मस्ती के अंदर अंदर से आवाज आती है। वो जाहिर के मुख की आवाज नहीं, तुम्हारे जीव की आवाज है। मुख भी ना गाइए, श्रवण भी ना सुनिए, बाहर के कान नहीं सुनेंगे लेकिन अंदर के कान उसको सुन रहे हैं। और हाथ के बगैर कर कहते हैं, हाथ को बिन कर ताल बजाइए। जब कोई गाना गाता है या कोई घिनान बोलते हैं तो ताल में रहने के लिए कोई आदमी अपना पांव हिलाता है, कोई आदमी अपना हाथ हिलाता है। गाने वाले जो गविये हैं प्रोफेशनल, वो ताल बजाते हैं, ताली देते हैं, ताली से उनका रिदम ताल बराबर रहती है। तो फरमाया है कि हाथ के बगैर तुम ताल देना, यानी ये सब जीभ के अंदर की बातें हैं। मुख के बगैर गाओ, कानों के बगैर सुनो, हाथ के बगैर ताल दो। वो ताल तुम्हारा सांस जो पहले प्रैक्टिस चालू की हुई है अमुक बरसों तक, तो ऐसी प्रैक्टिस हो गई कि जब भी दिन के वक्त भी कभी इस बैतुल ख्याल के बोल के ऊपर हमारा मन आया, और मन आता है बैठक करना मत, लेकिन कभी आप आराम से बैठे हैं, सोए हुए हैं, खाना खा के आराम कर रहे हैं, तो आपसे आप कभी कभी बैतुल ख्याल की आदमी को धुन लग जाती है, तो ऑटोमेटिकली सब ताल तंबूरा अंदर सेटअप होता है। जैसे टेप रिकॉर्डर लगाया, फौरन बोलना शुरू हुआ। इस तरह से अंदर मुख के बगैर गाना गाया जाता है, कानों के बगैर सुना जाता है, और हाथ के बगैर ताल चल रही है। ये जो रिदम है ये कई वर्षों की प्रैक्टिस के बाद मिलता है। हे जी ताल पखावज मृदंग वाजे जी, ताल पखावज मृदंग वाजे जी, बिन रसना गुण गाए जपता रही है जी। वो ताल कैसी होगी? जैसे कि एक छोटी सी ढोलक और हाथ के अंदर खड़ताल होती है, मृदंग। उस ढोलक को कहते हैं कि जिसका एक तरफ छोटा होता है, एक तरफ बड़ा होता है। इसी को काट के तो अमीर खुसरो ने तबले की जोड़ी बना दी। हिंदुस्तान के अंदर तबले की जोड़ी इससे पहले नहीं थी। तो कहने का मतलब क्या है कि अंदर तमाम साज सामान तुम्हें ऐसा मिलेगा कि जैसा गाने के अंदर इंसान मस्त हो जाता है, ऐसा अंदर जाप जपने से आदमी का मन उसमें रोया जाएगा। कानों के बगैर अंदर की आवाज और उस मस्ती भरी शब्द की जो गीत है उसमें इंसान को मजा आएगा। मुंह के बगैर वो जाप जपा जाता है, और बिन रसना गुण गाइए, रसना कहते हैं जीभ को, जीभ के बगैर मौला के वखान होते हैं। यानी सब कुछ अंतकरण के अंदर, बातुन के अंदर जा रहा है। हम इस फाइलियों को हिस्ट्री के अंदर गैर लोगों ने भी, जो हमारे दुश्मन थे उन्होंने भी, और जो हमारे दोस्त थे उन्होंने भी किताबों के अंदर हमें बातुनिया कहा है, और इमामों के फरमानों के अंदर भी हमको ऐसा ही कहा गया है कि अपने आप को बातुनिया फिरका वाले समझो,
اسلام کے 73 فرقوں میں ہم اکیلے ہیں جن کو ہم باطنیہ فرقے کے نام سے پہچانتے ہیں. باطنیہ کیوں؟ کہ ہم ظاہر کی چیزوں کے اوپر اتنا دھیان نہیں دیتے ہیں، مگر ظاہر سے زیادہ ہم باطن کی پرواہ کرتے ہیں، باطن کی زیادہ کیئر کرتے ہیں، باطن کی ہم زیادہ دھیان رکھتے ہیں. اور ہماری ساری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہمارا انتکرن اجاسونت ہوئے، روشن ہوئے. انتکرن کے اندر جس مقصد سے ہم اس دنیا کے اندر آئے ہیں وہ پورا ہو سکے. تو گایا جائے اندر گنان، جس طرح ہم باہر بولتے ہیں ایسا ہمارا جیو گنان بولے. ہم جس طرح ظاہر کے اندر یالی یالی کا جاپ کرتے ہیں، اس طرح جیب کے بغیر، مخ کے بغیر ہمارا باطن جاپ کرے، ہمارا جیو اس کو بولے. ہم جس طرح میں نے آپ کو کہا عبادت کے اوپر بیٹھتے ہیں، شروع شروع میں کافی ٹائم لگ جاتا ہے اپنے من کو ایکاگر کرنے کے لیے، لیکن تیس اگر دین نے جو رستہ بتایا ہے میں نے آپ کے سامنے اس کا خلاصہ بھی کیا ہے، اس کے اوپر جو عمل کرو گے تو انشاءاللہ 6-12 مہینے کے اندر آپ کا من ٹک جائے گا اور آپ کی جبھی بھی اچھا ہوگی امیڈیٹلی اسی وقت تمام دنیا کے خیال بند ہو جائیں گے اور فوراً ٹیپ ریکارڈنگ کی طرح ٹیپ ریکارڈر شروع ہو جائے گا. جب انسان کی یہ حالت آ جاتی ہے تو پھر مولانا حضرت امام کے ایک فرمان میں ہے کہ بیت الخیال کی عبادت میں اگر تم نے کچھ پراپت کیا ہوگا تو دنیا کی کوئی بھی پرابلم، دنیا کا کوئی بھی کوئڑا، دنیا کی کوئی بھی مشکل تمہیں حیران نہیں کرے گی اور تم اس کا بڑی کامیابی کے ساتھ سامنا کر سکو گے. کیونکہ جب من ایکاگر ہو گئے تو اندر سب تاریں کھل جاتی ہیں، تمام کنیکشن مل جاتے ہیں، امیڈیٹلی آپ کو ان تمام چیزوں کا خلاصہ مل جاتا ہے. وہ آدمی اپنی زندگی میں کبھی بور نہیں ہوتا، کبھی اس کو منجھارا نہیں ہوتا، کبھی گھبراہٹ نہیں ہوتی، کبھی اس کے دل کے اندر کبھی خوف بھے نہیں ہوتا، کوئی جات کا ڈر نہیں ہوتا، اس کے دل میں کبھی کوئی غم نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ جو میرے بندے ہیں میرا ذکر کرتے ہیں، ولا خوف ولا هم يحزنون، نہ ان کو کوئی طرح کا خوف ہوتا ہے نہ ان کو کوئی طرح کا غم ہوتا ہے. انتکرن ان کا ہر وقت آباد ہوتا ہے. جب بھی ان کو کچھ دنیا کے اندر ایسی چیز آ پڑتی ہے تو ان کے جو کوشنز ہیں، شاک ابزاربر جو ہیں، وہ بڑے پاورفل ہوتے ہیں، اس کے من کے اوپر کوئی اثر نہیں کرتے. امام زمان نے ایک جگہ بیت الخیال کے اندر فرمان کرنے کے بعد فرمایا، میری دعا ہے اگر تم برابر عبادت کرتے رہو گے تو تم دنیا کے اندر ایسے بنو گے کہ کبھی تم دکھی نہیں ہوگے. مولا فرمایا، دکھ آئیں گے البتہ، انسان کی زندگی ایسی ہے، بھلے دکھ آئیں گے لیکن دکھی نہیں ہوگے، کیونکہ جو دکھ ہے وہ دکھ لگے گا ہی نہیں. ایک کانچ ہے، اس کو ہم کوئی ایک پتھر اٹھا کے مارے تو کانچ ٹوٹ جائے گا، لیکن کبھی لوکھنڈ کی شیٹ ہوئے تو پتھر مارنے سے لوکھنڈ کی شیٹ نہیں ٹوٹے گی، ایسی قوت پیدا ہو جاتی ہے. تو انسان کے اندر یہ جو بیت الخیال کی عبادت ہے، مرنے کے بعد تو خدا کے نور تک پہنچاوے، لیکن مرنے سے پہلے بھی ہمیں خدا کی قربت نصیب ہوتی ہے اور ہمارے اندر دنیا کی زندگی گزارنے کے طریقے آتے ہیں. ہم بہت سے کوئڑے نہ صرف خود کے لیکن غیروں کے بھی، دوسرے بھی جو ہماری صلاح سوچنا لینے آتے ہیں، مشورہ لینے آتے ہیں، ایڈوائس لینے آتے ہیں، ہم ان کو رائٹ ڈائریکشن دے سکتے ہیں، ہم اس کو اچھا ایڈوائس دے سکتے ہیں کہ جس سے وہ کامیاب ہو سکے. ہے جی انگلا پنگلا سکھ منا ناڑی جی، انگلا پنگلا اے سکھ منا ناڑی جی، پرونی کے تیر پر ٹھہرائے جپتا رہی ہیں جی. انگلا پنگلا
हमारी जो दो नस्कोरे हैं इसको इंगला पिंगला कहा गया। हमारे नाक करीबन डेढ़ कलाक एक नाक चलती है, दूसरे डेढ़ कलाक दूसरी नाक चलती है। मैं वाजों में इस चीज का जिक्र कर चुका हूं कि दर एक डेढ़ कलाक में इसमें एक मिनट काट डालो, एक कलाक 29 मिनट एक नाक चलती है और दो मिनट दोनों साथ चलती हैं। इसको सूक्ष्म मना कहते हैं। वापस दो मिनट के बाद फिर दूसरी सांस चलती है। हर एक एक कलाक 29 मिनट एक नाक चले, फिर दो कलाक दोनों सांस चले। तो इंगला पिंगला जब अलग अलग चले, आज किताबों के अंदर राइट साइड को पिंगला कहा, लेकिन हमारी किताबों के अंदर इंगला जो है वो राइट साइड है, पिंगला जो है वो लेफ्ट साइड है। जब ये दोनों सांस चले दर एक डेढ़ कलाक तो वो सूक्ष्म ना होती है। मगर याद रखो, अगर हमारे बदन के अंदर कोई तकलीफ होगी, ताप होएगा या और कोई तकलीफ होएगी, तो डेढ़ कलाक एक कलाक 29 मिनट सांस नहीं चलेगी, या कमती चलेगी या ज्यादा चलेगी, मोस्टली कमती चलेगी। तो ये एक किस्म का थर्मोमीटर है, हमारी तंदुरुस्ती बराबर है कि नहीं ये इससे देखा जा सकता है। तो इंगला पिंगला सूक्ष्म नाड़ी त्रिवेणी के तीर पर ठहराई है। हमारी दो आंखों के बीच में अंदर एक खुला है, वैक्यूम है, खाली जगह है। ये जगह के ऊपर इंगला पिंगला मिलती है जो सूक्ष्म न बनती है। उसको वहां ठहराओ। ठहराना किस तरह? ख्याल से। जब ये सांस चलती है, अभी ये एक कलाक 29 मिनट की सांस दर रोज सुबह 4 और 5 बजे के बीच में नहीं आएगी, क्योंकि डेढ़ कलाक है ना। लेकिन वीक में एक आध दो दफा ऐसा टाइम आएगा कि एक कलाक के अंदर सूक्ष्मना भी चलती होगी। जब ही सूक्ष्मना चलती है तो मोमिनो उस वक्त ध्यान लगाना इतना इजी है, और रोकना भी इतना इजी है, और उसका स्वाद मिलना भी बेहिसाब इजी है। लेकिन अब हमको कैसे पता लगे ये सूक्ष्म न कभी चले? कई लोग हैं वो 4:30 बजे आते हैं, कोई आदमी 4:45 बजे आते हैं, कोई आदमी आते हैं 4 बजे तो 10 मिनट के बाद टांगे लंबी करके सो जाते हैं, वो सूक्ष्म न तो गुजर जाती है। इबादत के अंदर 40-50 बरस भी निकाल दो, कुछ होने वाला नहीं, गाड़ी निकल गई। शेख काजी ने एक जिक्र किया, कहते कि एक शहर था, वो शहर के 10 दरवाजे थे। भिखारी लोगों को अंदर आने की रजा नहीं थी रात के वक्त। दिन के वक्त भिखारी लोग अंदर आते थे, शाम होने से पहले उनको राजा के सिपाही बाहर निकाल देते थे। लेकिन एक ऐसा भिखारी था जो अंधा था और उसको कोढ़ की बीमारी थी, आखा बदन खुजाता था, खुजली होती थी। वो भीख मांगने के लिए आया, साथियों से जुदा हो गया, अब बिल्कुल अकेला रह गया। बहुत आवाजें थी मगर किसी ने सुनी नहीं। शाम होने के करीब आई, बांग की आवाज आई, बड़ा घबराया। इसने सोचा चलो एक दरवाजा तो खुला होगा, तो 9 दरवाजे बंद हो जाते। तो इसने शहर की दीवार को अंदर हाथ लगाना शुरू किया। हाथ लगाता गया, एक दरवाजा निकला वो बंद था, दूसरा दरवाजा निकला वो बंद था, तीसरा दरवाजा निकला बंद था। जो दरवाजा खुला था जब उसके नजदीक आया तो इसको खुजली होने लगी, तो हाथ खुजली करने में रहा और चलता गया, वो दरवाजा निकल गया। सारा चक्कर वापस लगाया, जब वो दरवाजा खुला हुआ इसके नजदीक आवे इसको खुजली हो गई और वो दरवाजा निकल जावे। हमको भी ऐसा ही है कि जब ये सूक्ष्मना चलती होती है, और वो हर रोज नहीं होती क्योंकि दर एक डेढ़ घंटे के बाद आती है, क्या मालूम 6 दिन के बाद आवे कि 15 दिन के बाद आवे। अपना हिसाब आदमी एक दिन बैठ के कर सकते हो। तो अगर सूक्ष्मना जो बड़ी इजी और बख्शीश का टाइम है, 2 मिनट रहती है, उस 2 मिनट के अंदर कभी नींद आ गई तो वो गया उसी
अंधे खुजाने वाले की तरह दरवाजा भूल गया। तो ये सूक्ष्म ना जब वो वक्त आवे और वो वक्त फील होता है, इबादत करने वाले को फौरन पता लग जाता है कि मेरी अभी सूक्ष्म ना है, आप से आप ध्यान लग जाता है, आप से आप मजा आ रहा है, उस वक्त अगर प्रवेणी के ऊपर ध्यान टिकावे और मौला के दिए हुए बोल के ऊपर जो अपने आप को बंद करके रखे उसको मौला बख्शीश दे। हे जी भमर गुफाओं ऊपर तखत बिराजे जी, भमर गुफाओं ऊपर तखत बिराजे जी, वहां जाई निशान लगाए जपता रही ये जी। ये तो त्रिवेणी है, भंवर गुफा। इस परेशानी के अंदर तीन स्टेप और हैं। पहला मुकाम हमारी नाक की नोक है, ध्यान लगाने की जिसको कभी भी कोई प्रैक्टिस नहीं, बिगिनर के लिए है कि उसको अपना ध्यान यहां लगाना चाहिए। जब मन स्थिर हो जाए फिर वो यहां आता है, ये तीसरा स्टेप है त्रिवेणी के अंदर, तीसरा स्टेप है। तो तीन स्टेप इधर और हैं परेशानी के अंदर ही, एक बिल्कुल परेशानी के सेंटर के अंदर है, और फिर हमारे जहां बालों का सेंटर है, बच्चा जब भी पैदा होता है तो पता है एक सेंटर है जहां से सब बाल निकलते हैं, बाज आदमियों के दो सेंटर होते हैं कभी कभी, तो उन दो के बीच में जो सेंटर है या जिनका एक ही सेंटर है वो सेंटर भंवर गुफा की जगह है। उसके अंदर नीचे जो ब्रेन की जो जगह है जहां इंसान की सोचने की कुव्वत है और जहां इंसान की इंटेलिजेंस है वो भंवर गुफा है। उसके अंदर भंवर की तरह, ऊपर के बाल भी ऐसे भंवर की तरह ही होते हैं, सर्कल कंप्लीट नहीं होता, जलेबी की तरह घूमता रहता है। तो फरमाते हैं भंवर गुफा ऊपर तखत बिराजे, मौला वहां बैठा है। वो तखत कोई लकड़ी का नहीं है, कोई चांदी सोने की कुर्सी नहीं पड़ी हुई, मतलब क्या है, वो सेंटर है हमारे सोल का, वो सेंटर है हमारे आत्मा का, और आत्मा मौला का नूर है उसके हुक्म से। वहां जाके अपना निशान लगाओ। यहां निशान का मतलब कोई पेंसिल पेन से कोई निशान चौकड़ी मारने का निशान नहीं, निशान कहते हैं फ्लैग को, वाउटे को निशान कहते हैं। वहां अपना जाके निशान लगाओ, मतलब क्या कि अपना अड्डा जमाओ कि ये मेरी जगह है, ये मेरा मुकाम है, ये मेरा कयाम है, मैं इधर रहूंगा, ये निशान लगाओ। वहां जाके बैठो और हर रोज वहां की सैल किया करो, रोज उधर जाया करो, उस भंवर गुफा की रोज सैर करो। कार अरोड़ा मिशनरी कभी कभी जब इन बातों की एक्सप्लेनेशन देते थे तो वो कहा करते थे, वो तो 6 घंटे की इबादत करते थे, 6 घंटे रात को 12 बजे बैठे, सुबह 6 बजे तक, कभी रात को 10 बजे उठे बैठा रहे 4-5 बजे तक। उस जैसे तो आदमी मिलने मुश्किल है, वो तो खुदा की खास देन थी, लेकिन वो कहते थे मैं रोज जाके सैर किया करता हूं। जब वो गुजर गए तो इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह ने उसके लिए फरमाया कि कालारूड़ा दुनिया में रहता था मगर उसको 4 आसमान की खबर थी, 4 आसमान, पहला दूसरा तीसरा चौथा, ये 4 आसमान और उसके बीच में क्या होता है उसको खबर थी, सैल किया करता था। वहां जाके निशान लगाओ। हमारा बैतुल ख्याल ऐसा है मोमिनों, ये कोई बच्चों का खेल नहीं। ठीक है इमाम ने बख्शीश दे दी, 16-18-20 बरस के जवान जाके ले आते हैं मगर उनको कोई सिखाने वाला नहीं,
और जो सिखाने वाले हैं उनको कोई मिलता नहीं। आए बोल लेके बैठ के हजर इमाम के फरमान भी सुनते हैं तो हमको याद नहीं रहते जो फरमान बैतुल ख्याल के अंदर बोल देने से पहले मौला ने किए, एक दफा सुन लिए। है कोई ऐसा कि जिसने वापस मुखी कमरिया या किसी मिशनरी को जाके कहा होवे कि मौला के वो फरमान मुझे वापस बांचने हैं, तो ध्यान से वो फरमान सुने। हमको इबादत का शौक होवे, अगर हमको इबादत के लिए क्रेविंग होवे, हजर इमाम ने ये लफ्ज बनाया है क्रेविंग, अभिलाषा। तीन चार दिन पहले मैं घर से निकला, नवे पोस्ट ऑफिस के सामने बॉक्स देके मैं बाहर आया तो देखता हूं कि सैकड़ों आदमी ऐसा लाइन में खड़े हैं, उधर बस का स्टैंड भी है। मैं ये समझा कि ये बस के लिए ठहरे हैं। जब मैं आगे गया तो वो लाइन लंबी आईपीएस की बिल्डिंग तक ये लाइन लगी हुई, मुझे मालूम नहीं था क्या था। तो एक जगह गाड़ियां सब रुक गई, पुलिस ने सब का ट्रैफिक रुका दिया। एक को पूछा, मैं बोला क्या है, कहते बना सिगारा। अरे मैं बहुत हंसा, या मौला एक सिगरेट के लिए देखो तो सही कितनी लाइन लगी है, अरे कितनी क्रेविंग है। 3-3.5 शिलिंग के पॉकेट के लिए 20 शिलिंग देते हैं, हमको इसका 10वां भाग भी अपनी इबादत के लिए है ख्याल। सिगरेट पीने वाले को 2 घंटे एक जगह बिठा छोड़ो, उसको नीचे ऊंचे नीचे होते हैं, कांटे चुभते हैं, कब मैं छूटूं और नीचे जाके एक चूटा लगाऊं। कई आदमी तो ऐसे हैं जैसे ही मजलिस में से छूटेंगे वो इंतजार भी नहीं करेंगे, दादर उतरते उतरते पॉकेट को देखेंगे, हाथ लगा के जरा तसल्ली हो जावे और नीचे जाके फौरन पहले सिगरेट जलाएंगे। कितनी क्रेविंग है मोमिनो, कभी हमें इबादत के लिए ऐसी क्रेविंग हो गए तो। नबी यहया थे, यहया नबी को इंग्लिश के अंदर जॉन द बैप्टिस्ट कहा। ये जो क्रिश्चियन लोग हैं वो जॉन द बैप्टिस्ट है, यानी ईसा नबी को बैप्टाइज करने वाले यहया नबी थे। जॉर्डन नदी के अंदर कमर तक पानी में ले गए ईसा नबी को अंदर, और वहां पानी 2 बुक में लेके पढ़ के नियाज बना के ईसा नबी को दिया। 30 बरस की उम्र थी ईसा नबी की, ईसा नबी को वहां बैप्टाइज किया। ये क्रिश्चियन आइडिया से बोलता हूं, हम इस्लाम ये मानता है कि ईसा नबी घोड़िए में से नहीं बल्कि मां के पेट से नबी बन के निकले, हम ऐसा मानते हैं। लेकिन ये लोग जॉन द बैप्टाइज कहते हैं, बैप्टिस्ट। यहया नबी वो हमेशा रोया करते थे, खुदा का नाम ले ले और रोएं, उनको अल्लाह से बड़ा प्यार था, बहुत प्यार था। कोई भी आदमी जब खुदा की बात करे तो नबी ईसा नबी यहया की आंखों में पानी आ जावे। एक दिन एक नदी के किनारे बैठे हुए थे तो दूर से धूल उगती हुई देखी, ध्यान उस तरफ गया तो देखा कि हजारों बकरियां भागी चली आती हैं नदी की तरफ पानी पीने के लिए। गर्मी का टाइम था, बकरियां एक दूसरे के ऊपर गिरती पड़ती हैं फिर उठती हैं। कहता है, या मौला आहा, पानी के लिए इनको कितनी तलब है। या मौला ऐसी तलब मुझको दे अपनी दीदार की, और खूब रोए और बकरियों को देख के आशस करे। पानी के लिए इतनी तलब, या अल्लाह मुझे ऐसी तलब दे तेरे दीदार की। बकरियां आई, पानी पिया, उधर ही मुंह फिराया, किसी ने मेंगनियां की, किसी ने मुतर किया, पीठ फिरा डाली, फौरन सजदा किया, हाथ उठाए, या मौला ऐसी तलब नहीं चाहिए, ऐसी तलब नहीं चाहिए कि फौरन हासिल हो जावे तो मैं पीठ फिरा डालू, नहीं या मौला ऐसी तलब नहीं चाहिए। इबादत के अंदर सबसे बड़ी चीज इंसान की तलब है, और तलब वो होती है आग की तरह के जो बुझती नहीं जब तक के नूर में नूर ना मिल जाए। मौत से पहले नूर में नूर मिलना मुश्किल है, तो मौत तक हमारी तलब होनी चाहिए। हमें ऐसी तलब हो गए
और वो तलब के साथ सारा दिन निकला, सारा दिन, या मौला मुझ पे रहम कर, या मौला अपनी कुर्बत नसीब कर, या मौला अपनी खुशी अता कर, मुझ पे राजी हो, मुझे बदियों बुराइयों से बना बचा, याली मुझे अच्छा बना। सारा दिन जो आदमी इसी मस्ती और इन्हीं ख्यालों के अंदर पड़ा होवे, तो दीनदारों उसको फिर रात को जब वो बैठने का मौका मिले तो उसके लिए तो फरिश्ते हर सामान लेके तैयारी बैठे। तो जब ही भमर गुफा के ऊपर तुम अपनी सुरती में पहुंच जाओ तो सैयदा इमाम बेगम इस गिनान में कहती हैं, वहां जाके तुम अपना मुकाम करो, अपना निशान लगाओ, वो तुम्हारी जगह है, वो तुम्हारा एम होना चाहिए। ए जी कहत इमाम बेगम, ए सुनो मोरा भाई जी कहत इमाम बेगम, सुनो मोरा भाई जी यूं करी दर्शन पाए जपता रही हरदम जपो पीर शानु जाप जपता रही जी यूं करी दर्शन पाई। ये जो ऊपर मैंने बातें कही हैं, सैयदा इमाम बेगम कहती हैं ऐसी तलब करो, ऐसी मेहनत करो, तब तुमको वहां दसवें द्वार से भमर गुफा पे जहां तख्त से भोला विराजमान है वहां जाके तुमको दीदार नसीब होएगा। और ये वो रास्ता है मोमिनों, माशाल्लाह जमाखाना भरा हुआ है, बहुत से लोग दूसरे जमाखानों से भी आए हैं। मैं इधर सुबह कभी आया नहीं, मुझे मालूम नहीं, लेकिन इसकी आधी हाजिरी भी परोड़िए नहीं होती। क्या हमारे पास बैतुल ख्याल का बोल नहीं? जिनके पास बोल नहीं वो इसमें से बाहर हैं, उनके ऊपर कोई बोझ नहीं, लेकिन जिन्होंने मौला से बोल लिया है उनके ऊपर फर्ज है। हमारी जिंदगी बहुत छोटी है, इमाम फरमाया आखिरत की जिंदगी के सामने दुनिया के 90 बरस के 99 बरस के 100 बरस कुछ नहीं, एक आंख की पलक के बराबर है। हमको ऐसा लगता है कि हमारी उम्र बड़ी लंबी है, मगर यह कुछ नहीं, हमें एक दिन गुजर जाना है। हमारा इस्माइली मजहब है, वो सूफी तरीका है, हम शरीयती लोग नहीं हैं। हम इतना नहीं जैसे इमाम फरमाया है कि कुछ मुसलमानों ने यह समझ लिया कि नमाज पढ़ ली तो हमारी फर्ज पूरी हो गई। हमने यूं नहीं समझा कि चलो भाई जमात खाने आ गए और दुआ पढ़ ली तो हमारी फर्ज पूरी हो गई, नहीं। आखरत के लिए क्या किया? आखरत के लिए यही बैतुल ख्याल हमें ऊंचा उठाएगा। अगर हमने अपनी इस जिंदगी के अंदर बैतुल ख्याल की कोई भी चीज की प्राप्ति नहीं की तो मौत के बाद हमें बहुत लंबे टाइम तलक मेहनत करनी पड़ेगी। और आज उसकी बख्शीश ऐसी है, आप यूं समझ लो कि न्यूयॉर्क के अंदर जो एम्पायर बिल्डिंग है उस एम्पायर बिल्डिंग की 113 स्टोरी के शायद इससे भी ज्यादा हैं। कभी पांव से चढ़ना पड़े तो, लेकिन जब हम लिफ्ट में गए तो हमको 2.25 मिनट लगे। इतनी बड़ी एम्पायर बिल्डिंग के ऊपर 2.25 मिनट में लिफ्ट में पहुंच गए। इस जीवन में जो आदमी बंदगी करता है उसको हजरत इमाम की तरफ से बख्शीश बहुत मिलती है। अगर बंदगी सच्चे दिल से अपनी तलब और हुब के साथ करे तो बंदगी में मौला बहुत बख्शीशें देता है। ये बख्शीशें मौत के बाद नहीं मिलेंगी,
वो बख्शीश सिर्फ इस दुनिया के अंदर है। उसका कारण यह है कि दुनिया के अंदर हमारे सामने दुश्मनी बहुत है, शैतान की कामकाज बहुत है। दुनिया के इन तमाम झमेलों में से निकल के, इन तमाम कोयड़ों में से, प्रॉब्लम्स में से अपने दामन को बचा के जो आदमी एक कला की इबादत करे, फिर इस एक कला के अंदर मैंने कहा ना, कभी दो मिनट ऐसे आ जाते हैं कि बड़ी इजी हो जाता है, आसान हो जाता है, आदमी ऊपर पहुंच जाता है, तो मौला उसको बहुत बख्शिश देता है। सुबह आया करो, सुबह आना हमारे लिए अच्छा है। हम कोई हाजर इमाम के ऊपर या मुखी कामड़िया के ऊपर एहसान नहीं करेंगे अगर हम सुबह आएंगे, खुद अपने जीत के ऊपर हमारा एहसान है। हमारी गफलत दूर होनी चाहिए, इस गफलत को दूर करो, उठो यानी जागो, मन को जागरूक करो और इस बात की प्रतिज्ञा लो कि मैं रोज सुबह जमात खाने आया करूंगा। उठी अल्लाह ने गुरे बंदो, कुछ मौला कोई प्यार कर, गुरना यानी प्यार कर। उठी अल्लाह ने गुरे बंदो, तू सुते सजीरा नका जोरी जीव जीबाना, नका जोरी जीव जीबाना, नका समरसा शाह जो मंजिलो तिनी के जेको सुभुड़े सुभड़े ना जागिया, सुभड़े न जागिया, कहके हुरो ना इंदियों हथ से, हाय हाय कंदा हथ हणींदा, हाय हाय कंदा हथ हणींदा, ज्यों थारी विंजाई वत्र शाह जो मंजीरो तिनी खे जेको सुभड़े जागन। सिंदर हमारे पीरों ने कैसे मीठे मीठे गिनान रचे, कितने अच्छे मिठास वाले तरीके से हमारे मन को जागरूक करने के लिए उनके बोल देखो। उठी अल्लाह ने गुरु बंदा, सारी रात तू सोया है, उठ उस मौला को तू प्यार कर, और ना अगर होवे तो ये भी है कि तू क्या खुदा को प्यार नहीं करता, सारी रात सोया है, ना तुझको अपनी जीव की पड़ी हुई है, ना तू अपनी मौत का भत्ता साथ ले जाने की चिंता में है। सुबह उठो, सुबड़े ना जागिया कहके हूरों ना इंदियों हाथ, हूरों का मतलब खूबसूरत औरतें नहीं, नियामतें, हूर का मतलब नियामत। तुमको नियामतें नहीं मिलेंगी जो सुबह नहीं उठेंगे, और फिर वो लोग इस तरह पछताएंगे, हाथ मलेंगे कि जैसे एक खेडूत ने आराम किया और बीज बोने का टाइम निकल गया, बीज नहीं बोया, उसका तो सारा बरस खराब हो गया, खेतर बर्बाद हो गया। हाय हाय कंदा हथहणीदा जो हारी में जाई वत्र, खेडूत ने अपना खेतर बिगाड़ दिया, उजाड़ दिया, बर्बाद हो गया। उठो सुबह इबादत करो, रोज जमात खाने आओ दीनदारो, दस्तन सुकृत में मौला आपको पूरा रखे, आपकी नेक उम्मीदें पूरी करे, ईमान की सलामती दे रहे, आपके ईमान में वधारा दे रहे, मौला अपनी तलब और इश्क दे रहे, मौला अपनी मोहब्बत में आपके मन को हमेशा उजागर रखे, मौला आपको हकीकती समझ दे रहे, मौला आपको अपनी मारिफत दे रहे, मौलाना हाजर इमाम अपनी कुर्बत नसीब करे, मौलाना हाजर इमाम आपके ऊपर राजी हो गए, हर बदी बुराई से बचावे, हर गुनाह मुआफ करे, हर गुनाह करने से बचावे,
مولانا حضرت امام شیطان کے فریب سے دور رکھے. مولانا حضرت امام دین و دنیا کے اندر اپنی پناہ میں اپنی چھپر چھایا میں رکھے. زہر باطن دیدار نکائے.